दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि वीवो Y81 मोबाइल का लाउड स्पीकर किस तरह तब्दील करेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले इसका सिम ट्रे निकाल ले। सिम ट्रे निकालने के बाद इसका बैक कवर खोल ले। बैक कवर खोलने के बाद इसके नीचे हिस्से के जितने भी पेच है सारे पेच खोल ले। इसी ब्लैक कलर का जो कवर है इसी में आपका लाउड स्पीकर लगा होता है। तो पेच खोलने के बाद इसका ये कवर निकाल ले। अगर इसमें गर्द वगैरह चला गया हो तो उसको साफ़ कर दे। अगर आवाज़ स्लो आ रही हो, अगर ख़राब हो तो ये नया लगा ले। नया लगाने के बाद जब ये फिट हो जाए तो इस पर पेच लगा ले। तो दोस्तों इस पर आपने वही पेच लगाने हैं जो पेच आपने इससे उतारते दूसरे पेच नहीं लगाओगे, क्योंकि अगर आपने इससे बड़े पेच लगा लिए तो ये नीचे स्क्रीन में चले जाएंगे और आपकी स्क्रीन को तोड़ देंगे। पेच लगाने के बाद इस पर बैक कवर बिल्कुल सीधा रखकर इसको साइडों से थोड़ा सा ज़ोर दे दे तो ये खुद ब खुद फिट हो जाएगा। ज़्यादा ज़ोर देने की ज़रूरत नहीं है। और आखिर में इसमें सिम ट्रे डाल ले। तो दोस्तों वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।